हाँ नमस्ते। हेलो बच्चों, कैसे हो बच्चों? आपने बहुत छुट्टियाँ एंजॉय करी हैं, अब आपके पढ़ने के दिन वापस आ गए हैं। आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट्स। साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट्स क्या होते हैं बच्चों? कोई भी वर्ड अगर हमें इंग्लिश में पढ़ना है तो उसको पढ़ने के लिए हम कोई ना कोई साउंड इस्तेमाल करते हैं। उससे हम इंग्लिश की किताब को उसके दिए हुए जो शब्द होते हैं, वर्ड्स होते हैं, उनको आसानी से पढ़ सकते हैं। मीन्स साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट्स हेल्प टू रीड वर्ड्स। चलिए बच्चों, आज हम सीखते हैं साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट्स। अभी मैं आपको कुछ वर्ड्स दूंगी, अल्फ़ाबेट्स दूंगी, जिससे आप उसको अच्छी तरह से सीख सकें। अगर मैं आपको ज़्यादा दूंगी तो एक साथ तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे और आप उनको समझ नहीं पाएंगे। तो चलिए आज हम 5 साउंड्स लेंगे। सबसे पहले है हमारा ए सेज ए, यानी एप्पल। APPLE, एप्पल। तो अगर आप एप्पल की स्पेलिंग अपनी कॉपी में नहीं लिख सकते हैं तो सिर्फ आप ए सेज ए या ए एप्पल की पिक्चर बना के इसको याद कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड इज बी सेज ब, बॉल। बी सेज ब, बॉल। तो बी से क्या होता है बच्चों? ब। जब कभी भी हम पढ़ेंगे तो जैसे हमने ये स्पेलिंग लिखी है BALL, तो बी को कौन सी आवाज करेगा? BALL, बॉल। नेक्स्ट अल्फाबेट इज सी। सी सेज क, सी सेज क, कैट। सी सेज क, कैट। CAT, कैट। जब कभी भी हम वर्ड को रीड करेंगे तो पहले सी है तो सी को हम क्या उच्चारण करेंगे, क्या पढ़ेंगे, उसको क्या आवाज आएगी? क, CAT, कैट। चलिए अब आगे देखते हैं। अगला अल्फाबेट है डी। डी सेज ड, डी सेज ड, डॉग। डी सेज ड, डॉग। ओके बच्चों, इसको आपको याद रखना है। डी सेज ड, एक क्या आवाज करता है? ए की। बी क्या करता है? ब की। सी क्या करता है? क की। ऐसे ही डी कौन सी आवाज करता है? ड की, डॉग। डी सेज ड, डॉग। नेक्स्ट अल्फाबेट इज ई। ई सेज एग, यानी ई कौन सी आवाज करता है? ए की। ई सेज ए। किड्स, आपको ये सारे के सारे अल्फ़ाबेट्स याद करने हैं कि कौन सा अल्फ़ाबेट कौन सी साउंड दे रहा है। और ए सेज ए, बी सेज ब, सी सेज क, डी सेज ड और ई सेज ए। इसको कम से कम आपने 5 बार अपनी कॉपीज पर लिखना है और इसको अच्छे से याद करना है। इसमें कभी भी किसी भी दिन मैं आपका टेस्ट लूँगी, आपको ये अक्षर याद होने चाहिए। डी ड ई ए। बीच में से कहीं से भी मैं आपसे कुछ पूछ लूंगी कि बी की कौन सी साउंड है, ए की कौन सी साउंड है, ई की कौन सी साउंड है। इससे आपको रीडिंग करने में हेल्प मिलेगी। जितनी आप रीडिंग करोगे, जितने आप साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट्स को याद रहेंगे तो आप वो उतनी ही जल्दी पढ़ना सीख जाएंगे। ओके।